हेलो दोस्तों, नमस्कार। ये हमारे पास बोलेरो आई है। इसमें प्रॉब्लम है पिकअप की और गाड़ी मिसिंग कर रही है। तो आपको हम दिखाएंगे स्टार्ट करके। स्टार्टिंग भी लेट है। तो ये देख सकते हैं कितनी स्टार्टिंग लेट है और इसमें कोड आ रहा है, येलो लाइट आ रही है पंप की। तो दोस्तों, अब हम इसके इंजेक्टर चेक करेंगे, फिर आपको बताएंगे इसमें क्या निकला। गाड़ी हैंटिंग कर रही है, ये देख सकते हैं। गाड़ी का इंजन साइलेंट नहीं है। हेलो दोस्तों, नमस्कार। ये हमारे पास डेल्फी के इंजेक्टर आए थे बोलेरो, और इसका पार्ट नंबर है 28535448। तो ये इंजेक्टर है। आज इसके बारे में हम बताएंगे कि इसका जो एयर गैप होता है वो कितना होता है। ये हमारा इसका पुराना जो कंट्रोल वाल है, तो हम इसको जीरो कर लेंगे। जीरो हो गया है। अब हम इसका एयर गैप नापेंगे। तो दोस्तों देख सकते हो, ये 96 हो रहा है। तो इसमें भी थोड़ा फ़र्क है। अभी हम इसको दूर करेंगे। हेलो दोस्तों, ये देख सकते हैं, इसका ये पुराना कंट्रोल वाल है। तो हम इसमें स्पोर्ट का माल डालेंगे, चाइनीज़ कंट्रोल वाल। तो इसमें क्या होता है, इसमें बहुत फ़र्क होता है एयर गैप का। तो हम इसके बारे में आज आपको बताएंगे। इसका जो हमारा पुराना है, इसका एयर गैप चेक करेंगे। तो हमने इसको पहले जीरो कर लेना है। तो जीरो हम इसके फेस पे ही करेंगे, कंट्रोल वाल के, जिससे तो 0.0 का फ़र्क है। अब हम इसको चेक करेंगे। तो 40 ये देख सकते हैं दोस्तों, इसका 49 और 40 40 40 45 देख सकते हैं। 43। तो ये ओके है, ये पुराना है। तो हम इसका जो नया है वो चेक करेंगे। ये कम से कम 40 लाइट पड़ रही है, इसको ऐसे करोगे। ये देख सकते हैं दोस्तों, ये 51 आ रहा है। तो हम इसमें क्या करेंगे, जो हमारा ये वार्सल ये स्प्रिंग है, तो जैसे जितना ज़्यादा गैप होगा उतना बड़ा स्प्रिंग डालना पड़ेगा। नहीं तो इसके नीचे एक अपना डिस्टेंट पीस होता है, उसे निकाल के आप उसको मोटा भी कर सकते हो, बड़ा भी डाल सकते हो। तो बड़ा डालने से इसकी डिलीवरी ओके आएगी। और जब हम ऐसे डालेंगे तो इसमें क्या होगा कि इसका फुल लोड जो है वो ओके आएगा, और अपनी जो नीचे की रीडिंग है वो आउट आएगी। तो हम आपको इसके लिए हम आपको मशीन पे टेस्ट करके दिखाएंगे कि इसकी कितनी डिलीवरी आउट आती है। हेलो दोस्तों, ये देख सकते हैं हमने मशीन पे इंजेक्टर लगा दिया है। तो अब हम इसको टेस्ट करेंगे। पहले इसको मैनुअल चेक करेंगे, मैनुअल में कितना तेल आ रहा है। तो हमने इसमें इंजेक्टर नंबर डाला 488। इसका जो इंजेक्टर नंबर है 28592 488।
तो हम इसको चालू करेंगे मशीन को। तो हमने इसको क्या करना है, पहले मैनुअल चेक करना है। मैनुअल कैसे चेक करना है कि हमारा जो इंजेक्टर है इसमें मैनुअल में कितनी रीडिंग आ रही है वो चेक करनी है। तो दोस्तों इसमें जो है पहले हम 20 पे चेक करेंगे। 20 पे चेक करने के बाद हम सीधे जाएंगे 100 पे। तो हमारा इंजेक्टर फायर करने लग गया है, आप देख सकते हैं इंजेक्टर से तेल भी आ रहा है। तो अब हम इसके बारे में बताएंगे। हमारा जो ये हम इसको अपना ये तेल देख सकते हैं। हमारा जो तेल आ रहा है 15 kg तेल है और रिटर्न अपनी आ रही है 7। तो अब हम इसको फ्लोमीटर पे चेक करेंगे। फ्लोमीटर पे चेक करने के लिए हम इसको कट कर देंगे, यहाँ से इसको प्रेशर बंद कर देंगे और इसको मिनिमाइज कर देंगे बैक। अब हम वापसी बैक जाएंगे। बैक जाने के बाद हम जाएंगे CR इंजेक्टर में। तो यहाँ पे हमने इसका पार्ट नंबर डालना होता है, लास्ट का जो 3 डिजिट होती है, तो हमने यहाँ पे डाल दिया है। तो ये यहाँ पे आ गया है। तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे इसको और कन्फर्म में जाएंगे। कन्फर्म के बाद हमारा जो इसका चार्ट है ये आ गया है। तो अब हम इसको इसमें चेक करने के लिए तो हमने इसके फ्लोमीटर के जो हमने कनेक्शन कर दिए हैं, ये हमारी रिटर्न है, ये हमारा मेन है, ये हमारे पास फ्लोमीटर यहाँ पे रखा हुआ है। तो अब हम इसको फ्लोमीटर पे चेक करेंगे। तो इसके आगे में हम बढ़ा देंगे, हम इसको 600 कर देंगे। अब हम इसको तो दोस्तों हमने बताया था आपको कि जैसे जितना गैप अपना बढ़ेगा उस हिसाब से उसका तेल अप भी हो सकता है, डाउन भी हो सकता है और ज़्यादा भी हो सकता है। तो यहाँ पे जो तेल है इसका कम आ रहा है, ये जो है रेड क्रॉस आ रहा है। तो ये हमारा जो आना चाहिए 75 के आसपास तेल होना चाहिए, 75 के ऊपर। तो ये आ रहा है 62.6। तो अब हम इसमें क्या करेंगे, इसका जो है नीचे का स्प्रिंग है वो चेंज करेंगे या फिर इसकी नोजल चेंज करेंगे। मुझे भी तो दोस्तों देख सकते हैं हमने गाड़ी को ओके कर दिया है। अब उस्ताद जी बताएंगे, गाड़ी जो मालिक हैं, कि गाड़ी की क्या रिपोर्ट है। उस्ताद जी आपको अब पहले से जैसे आप गाड़ी ले गए थे तो उस वक्त और अब तक के में आपको क्या कुछ फ़र्क लगा उस्ताद जी? बोलो भाई जी। हाँ, फर्क तो है। स्टार्टिंग में भी था, पहले तो स्टार्टिंग की लेट से थी। हाँ जी, स्टार्टिंग ठीक है, पिकअप वगैरह, ठीक है, साउंड ठीक है। तो दोस्तों देख सकते हैं जैसे हमारे पे पहले इसमें येलो लाइट आ रही थी, अब इसमें कोई लाइट नहीं है। तो चलने में भी बिल्कुल ओके है, साइलेंट गाड़ी है। तो दोस्तों हमारी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट्स करें।